क्या आप जानते हैं पोल्ट्री फार्म में मुर्गियों के चूजों को पकड़ पकड़ कर इस तरह इंजेक्शन क्यों लगाए जाते हैं? क्या इनको भी कोरोना की वैक्सीन लगाई जा रही है? और इस तरह चूजों को इंजेक्शन लगाना इंसान की सेहत के लिए भी काफी घातक है। आखिर कैसे, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आजकल ऐसे चिकन हाउस आ चुके हैं जो हर दिन अपनी जगह बदलते रहते हैं, जिससे इन चिकन को फ्रेश घास और कीड़े खाने को मिल जाते हैं। इससे मुर्गे और भी हेल्दी होते हैं। लेकिन शहरों में इन मुर्गियों के लिए बड़ी जगह नहीं होती है और इनको पिंजरे में ही बंद कर रखा जाता है। ऐसे में जो एंटीबायोटिक और ऑक्सीटोसिन जैसी दवाइयों की सीमा तय होती है, उससे हजारों गुना ज्यादा इंजेक्शन से इनको लगाई जाती है। ऐसा इसलिए करते ताकि इनका मांस बढ़ाया जा सके और ये चूजे और भी ज्यादा मोटे ताजे हों, जिससे ज्यादा दामों पर इनको बेचा जा सके। लेकिन इन दवाई वाले मुर्गों को खाना इंसान के लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है।